हेलो गाइस, ये मेरा न्यू हेयर ड्रायर। एक बार यूज करके देखिए, अच्छा है। ये चोबा का, चाइना का माल है, चोबा का। और ये डिस्काउंट में चल रहा था, 61% शायद डिस्काउंट है। और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप इसको प्लीज़ वहाँ से अमेज़ोन से ख़रीद लो। शायद ही 579 का आपको अभी मिल जाएगा। प्लीज़ एक बार ट्राई करो, बहुत अच्छा है। चलिए मैं आपको ये खोल के दिखाता हूँ कि कैसा है। एक बार ट्राई करके देखो। मैंने ये लिया, 200 वोल्ट का है और सबसे बेस्ट है। उसमें कर सकते, सबसे बेस्ट बेस्ट इसमें ऑप्शन, 3 ऑप्शन है। चलिए देखते हैं। चलिए, ये है अपना 2 पैकेट में इसका वायर। तीन पैकेट हैं, ये देखो, एक और ये बहुत बेस्ट है। चलिए, इसके वायर भी ठीक ठाक हैं, ये पूरे राउंडिंग घूमते हैं। हाँ, ये वायर नहीं घूमते हैं, बस ये घूमते हैं। एक बार ट्राई करके देखते हैं। ऑसम, बहुत बेस्ट है। ये देखो, इसमें 3 ऑप्शन है। देखो, ये रेड बटन है, ये है मिडल है, और फर्स्ट सेकंड थर्ड, सेकंड थर्ड, ये सब। इसमें बहुत अच्छा क्वालिटी भी, अच्छा खासा क्वालिटी है। इसे थोड़ा सा है, बेस्ट है, फिर भी आप ये बाय कर सकते हो। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं, ट्राई करके देखते हैं कि क्या है, कैसा है ना। एक सेकेंड। इसकी स्पीड देखिए यार, माइंड ब्लोइंग। इसकी स्पीड देखो कितनी है। मैं ऑफिस में बना रहा हूँ, इसके लिए बहुत स्लो बोल रहा हूँ कि कैमरे भी लगे हुए हैं ना, सो ये सब अलाउड नहीं है, बट फिर भी बहुत अच्छा है। एक बार देखो, ये देखो मैं फिर भी एक बार चालू करा, आपको मिडल पे चालू करके दिखा दो कितना फास्ट है, और लास्ट वाला भी उससे भी बहुत ज़्यादा फास्ट है। ये देखो, बेस्ट। #Arjun, बाय।